तो हेलो दोस्तों, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं ये पिन किस तरीके से यूज किया जाता है। ये भाई ने इस वीडियो में बहुत बढ़िया बताया है और सही तरीका यही है पिन जोड़ने के लिए कि बहुत से डायरेक्ट जोड़ देते हैं जो रख के, और वो सही से काम नहीं कर पाती और वो मजबूत अलग नहीं रहती। इसकी मजबूती अलग है और ये एकदम फ्री चलेगी। ये देख लीजिए, एक नंबर। यही सही तरीका है।